यह दादा अपने घर का सारा खाना खा जाते हैं, लेकिन दादा का फिर भी पेट नहीं भरता है, तो दादा गुस्से में मोर को खाना लाने के लिए बोलते हैं। फिर बेचारा मोर एक पैसे के पेड़ को लगाता है और उसी पैसे के पेड़ पर हर रोज पानी को डालता है। अब पैसे का पेड़ बड़ा हो जाता है और मोर पेड़ से पैसे को तोड़कर बाजार में दादा के लिए खाना लेने के लिए निकल जाता है। लेकिन तभी अचानक से मौसम खराब हो जाता है और तेज हवा तूफान से पेड़ के सभी पैसे हवा में उड़ने लगते हैं और पेड़ बिजली की चपेट में आ जाता है, जिससे पैसे का पेड़ बिल्कुल हो जाता है। जब मोर वापस आता तो वह पैसे के पेड़ को देखकर बहुत रोने लगता है, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।